अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जी अशरफ प्लम्बर, आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। ये आज मैंने परनाले 2 अंडरग्राउंड किए हैं, ये देख सकते हैं आप। इसको मैं फोकस करके आपको दिखा रहा हूं। ये मैंने ऊपर पी ट्रैप लगाया है क्योंकि छत के ऊपर जो है टेरेस पे स्पेस नहीं थी पी ट्रैप की, इसलिए मैंने पीवीसी पी ट्रैप जो है ये दीवार के अंदर जो है अंडरग्राउंड लगाया है। ये आप देख सकते हैं परनाले को, आप देख सकते हैं ये 1 से 1.5 इंच पूरा अंदर है दीवार के। और असल में ये दीवारें भी जो है ये आरी टेढ़ी हैं, ऊपर से कोई अंदर है कोई बाहर है। ये अंकल जमील साहब है PTCL वाले, ये उनका घर है। ये आप देख सकते हैं जी। ये देखें आप, ये सामने ये वाशरूम का परनाला है, ये भी अंडरग्राउंड है। और इनको हमने हौदियों में जो है डायरेक्ट ये टेरेस का है, पानी का है, वो वाशरूम का है। टेरेस के पानी को भी हमने हौदी में जो है कन्वर्ट कर दिया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, फॉलो करें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट्स करें। शुक्रिया।